question yesterday I gave, right? Yes, sir. So this was the question I gave. I gave you what acceleration is as a function of time, and I gave you what initial velocity is. So here, this is the acceleration, and this is the initial velocity. And he's asking, find the velocity displacement as functions of time. Now, is this uniform or non-uniform motion? Non-uniform motion. Therefore, I have to, integrate and find what the functions of velocity and displacement are. I cannot use those three equations, v equals to u plus at, s equal to ut plus half at square, and v square minus u square is equal to 2s. I cannot use them. So let me just write down what the definition of a is. What is the definition of a? Ds by dt. No, dv by dt. Sorry, dv by dt. A is dv by dt. So dv by dt is 7t square, right? So what does this become? So this is the differential equation we got from the definition. So what to do now? Next step. We'll separate the variable. So separate the variables. So dt, at square. So when you take dt to that side, it's already separated. So this is 7t square, right? Yeah. 7t square dt. So let me just write down. 7t square dt. Now we have to integrate. Now when I put integration here and integration here, what is the lower limit? What is the lower limit here? U. U. U is given in the question. So u is given in the question, so I'll use that. It's 10. And final is v. Here, initial time is always 0, final time is always t. Okay. So this is the next step. Now, after that, what to do? What is the integration of 1 with respect to v? So, 1. V. So, it's from 10 to v. Equals to 7 comes outside and t square remains inside. So what is the integration of t square? T square by 2 cube. T square by 3. T cube by 3. And limits are 0 to t. Clear? Yes. Okay, next. So if I put upper limit minus lower limit, what do I get here? V minus 10 equals 7t cube by 3 minus 0, which is anyway, I need not mention. Clear? Yes. So, what is the answer? What is v of t? V of t equals to 10 plus or 7t cube by 3 plus. 10. 7 by 3 t cube plus 10. Clear? Okay? Yes, sir. So this is V. Now next step is to find S. So how to find S? Sir, ds by dt. V is ds by dt. So V is ds by dt. So I'll write ds by dt equals to 7 by 3 t cube plus 10. Agreed. Now, what to do? Separate the variables. So ds equals to 7 by 3 t cube plus 10. This dt multiplies to both. So, what is the next step? Integrate on both. Integral here. Limit is 0 to s. Your limit is 0 to t. What do you get on the left hand side? You'll get s. On the right hand side, 7 by 3 is a constant. It comes outside. What is the integral of t cube? t to the power of 4 by 4. Plus, what is the integral of 10 comes outside? 1 remains. What is the integral of 1? 10 t. Correct? Again, here if you put the limits. So
you'll get the same thing actually, because the limits are from 0 to t. Clear? But I'm just mentioning that. 0 to t. So what is the answer? S equals to 7 t power 4 divided by 12 plus 10. 7 by 12 t power 4 plus 10 t. Clear? So this is your answer. Understanding? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So next question, you see. So next question is for uniform motion. So a parachutist falls freely for 50 meters. He bails out, then he bails out. After that, then he bails out and retards with 2 meters per second square, reaches the ground with 3 meters per second. At what height did he bail out? At what height from the ground, right? You are understanding? So this is the ground. So let this be the ground. So first he fell for some time, right? First he fell for some time. So let that be this. So he fell for 50 meters. He fell for how much? 50 meters. Then here he bailed out. What do you mean by bailing out? He opened his parachute. Okay. And then he retards from here. He retards from here. So I'll put that in green. Okay. So in this green height, he is retarding. And by what velocity is he reaching the ground? With 3 meters per second. Yeah. So he reaches ground with 3 meters per second. So he's asking what is the height? What is the height at which he bailed out? So let us call it H. We need to find this height. Clear? So for that I have the velocity here. I need the velocity here. So I can use the formula V square minus U square equals to 2. Yes. Yes. Okay. And he's saying he retards with 2 meters per second. Retards means what? His velocity is decreasing, right? His velocity is decreasing. That means initially his velocity was more. Finally, his velocity is less. Therefore, the direction of acceleration will be here. 2 meters per second square. Are you understanding? Sir, what's the meaning of retard to 2 meters per second square? After opening the parachute, his speed is decreasing. Okay, sir. Okay, that's why the retardation is in upward direction. Why initially speed will be more, maybe like, 100 meters per second or something like that. We'll find that out. Okay, now first he fell for 50 meters, right? He fell for 50 meters. So he fell from a height of 50 meters. What will be the velocity after falling for 50 meters? 9.8. What will be the velocity here after falling for 50 meters? V square minus U square equals to S. Okay, V square minus U square equals to 2S you can use, but we already wrote the formula. Instead of deriving that formula again and again, you should directly use this root 2gh. Clear? So what is root 2gh? Tell me. 10. H is how? 50? 2? So how much should I take gh? 10. 10. I think 50 into 2 is 100. 100 into 10 is how much? 1000, right? Yes, sir. So instead of that, if I take 9.8, what will it be? 980. It will be 980? Yes, sir. Okay, both are not perfect squares, right? So we'll take 10 only. Okay, we'll take G as 10. So here, what is the velocity? 10. Okay, root?
1000, right? Yes, sir. Okay, fine. Now let us calculate that height h. How to calculate that height h? We'll use this formula. Which formula? Tell me. U square by 2g. Minus u square equals to 2 as. ठीक है, तो यहाँ पे इस जर्नी में पैराशूट खुलने के बाद ये जो ग्रीन कलर की जर्नी है उसमें वी कितना लोगे? वी कितना लोगे? 3. वी कितना लोगे? 3. फाइनल वेलोसिटी कितनी है? देखो, फॉर दिस ग्रीन जर्नी दिस इज यू एंड दिस इज वी. डू यू अग्री? यस सर. तो वी कितना लोगे? 3 स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर. U square क्या? U कितना है? सर 2 10 root 10. Root 1000 ले लेते हैं, ठीक है? इसका square, ठीक है? Equals to 2 a. a कितना लेंगे? Minus 2. Okay, एक काम करते हैं. We will take all the upward velocities as upward directions as positive. We'll take all the downward directions as negative. ऐसे करें? Okay sir. Yes sir. ऐसे करें? तो यहाँ पे anyway ये जो 3 और 1000 उनका तो minus है भी, तो square करने के बाद plus हो जाएगा. तो I'm not writing minus. You are getting my point? Yes sir. देखो ये 3 और root 1000 भी नीचे ही है, वो भी negative है, but I'm not writing that. Why? Anyway square होने के बाद वो हो जाएगा, ठीक है? ओके, अच्छा, 2 ऊपर के डायरेक्शन में है तो 2 ऊपर ले लिया, और h कौन से डायरेक्शन में है? नीचे के ऊपर. नीचे नीचे h नीचे के डायरेक्शन में है, क्योंकि ऊपर से नीचे आया तो डिस्प्लेसमेंट इज टुवर्ड्स डाउन. तो बोलो क्या आएगा? लेट अस कैलकुलेट. लेट अस कैलकुलेट. बोलिए 9 माइनस 1000 बोलिए क्या आएगा? H equals to minus minus cancel हो जाएगा, तो 4/991. No 991/4. Four sorry. तो 991/4 is approximately how much? 247.75. It is 247.75. It is 247/75 meters. Clear? Yes, sir. तो ये कितना आया? क्वेश्चन में हाइट को डिस्प्लेसमेंट कंसीडर कर लिया. कौन से हाइट को? सर ये जो हमने हाइट फाइंड करी है, ये एस की जगह पुट करी है ना? हाँ एस की जगह माइनस एच किया. एस की जगह माइनस एच, क्योंकि ऊपर से नीचे ग्रीन जो जर्नी है उसमें एस इज माइनस एच. क्लियर? Yes, sir. Clear. Okay. Now look at this question. Two trains, 100 meter and 125 meter, are moving towards each other. ठीक है? तो दो ट्रेन है, एक 100 meters की है और एक 125 meters की है, ठीक है? So एक ट्रेन ये है और एक ट्रेन जो है ना. Sir. हाँ. Yeah, tell me. Sir, ऊपर वाले क्वेश्चन में ऑप्शंस में वो है ही नहीं है. क्या है ऑप्शंस में? 293, 111, 91 और 182. 293 है? Yes sir.
एक बार क्वेश्चन फिर से पढ़ना आप, प्लीज रीड द क्वेश्चन सर. एक मिनट. A parachute after bailing out falls 50 meter without friction. When parachute opens, it decelerates at 2 meter per second square. One minute. He reaches the ground with a speed of 3 meter per second. At what height did he bail out? At what height did he bail out? So for 50 meter he fell without any friction. That means he is freely falling. Okay. Yes, sir. So what is the velocity when he freely falls for 50 meters? It's root 2 gh, barabar. So yes. Root 2 g 10 le liya, h 50 meter le liya, to kitna aa gaya? 1000 root 1000 aa gaya. Okay, yahan se he is retarding with 2 meters per सेकेंड स्क्वायर. इज रिटार्डिंग विथ 2 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर. तो यहाँ पे इक्वेशन अप्लाई किया, वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इक्वल्स टू 2s. ठीक है, तो v 3 मीटर था, 3 मीटर पर सेकेंड था, राइट? यस सर. ओके, तो v 3 ले लिया और u कितना है? u है 1000, रूट ऑफ 1000. तो रूट ऑफ 1000 ले लिया इक्वल्स टू 2a, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है और s माइनस h है. ठीक है, तो ये कितना आया? 4h आया. तो 991 बाय 4, 991 बाय 4 कितना आया? 247.75. इतना ही आ रहा है सर. ठीक है, ठीक है. अगर और क्या है ऑप्शंस आपके पास? 293, 111, 182. नहीं, 247 ही है. अगर 9.8 लेंगे तो 247 से कम आएगा, बट उतना कम नहीं आएगा. देखिए, 9 इंस्टेड ऑफ 10 मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर, अगर जी मैंने 9.8 लिया, यहाँ पे अगर 9.8 लिया तो यहाँ पे मुझे 1000 के बदले 980 आएगा. डू यू अग्री? यस. 1000 के बदले क्या आएगा? 980 आएगा. ओके, तो 980 अगर 9 से निकाल दो, 980 कितना बचेगा? 971, माइनस 971. माइनस 971 आएगा. 971 बाय 4 क्या आएगा? 242 आएगा. 242. तो आइदर वे आपको इतना ही आ रहा है. ठीक है, आपको भी इतना ही आया था क्या? यस सर. हाँ, तो यही आंसर है. सो देयर इज अ प्रिंटिंग मिस्टेक इन दैट ऑप्शन. तो जो 297 है ना ऑप्शन में, जी सर, वो एक्चुअली 247 है. ठीक है, 293 है ना, वो एक्चुअली 247. ओके, अच्छा, यहाँ पे टू ट्रेंस ऑफ 100 मीटर्स एंड 125 मीटर्स. एक 100 मीटर की है. हाँ सर, कल आपने बताया, कल एक क्वेश्चन पूछा था, व्हाट्स द वेलोसिटी आफ्टर टचिंग द ग्राउंड, ऐसे करके पूछा था. फिर आपने बताया था माइनस यू. सर, तो ये रूट टू जी एच जो है ये माइनस यू के इक्वल होगा? हाँ सर, यानी u होगा माइनस अंडर रूट 1000. हाँ, ओके सर. ओके ओके, क्लियर? यस सर. सो दीज आर टू ट्रेन्स. सो वन ट्रेन इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन एंड अनदर ट्रेन इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन. वन ट्रेन इज 125 मीटर्स लॉन्ग, अनदर ट्रेन इज 100 मीटर्स लॉन्ग. ठीक है, समझ में आया? और दोनों के वेलोसिटीज 10 मीटर्स पर सेकंड है. ठीक है, इसकी भी 10 मीटर्स पर सेकंड, उसकी भी 10 मीटर्स पर सेकंड. तो लेट मी राइट डाउन, इसकी है 10 मीटर्स पर सेकंड और ऊपर वाले की भी 10 मीटर्स पर सेकंड है. ठीक है, क्वेश्चन में दिया. और दोनों के एक्सेलरेशन, एक का 0.3 है और एक का 0.2 है. ठीक है, तो एक का 0.3 है, 0.3 मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर है, और एक वाले का क्या है? 0.2 मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर. क्लियर? नाउ द क्वेश्चन इज हाउ मच टाइम डज डू दे टेक टू क्रॉस ईच अदर. हाउ मच टाइम डू दे टेक टू क्रॉस ईच अदर. नाउ फॉर क्रॉसिंग ईच अदर कितना डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा इनको? मोर देन 125. मोर देन 125, बट एग्जैक्टली कितना?
are crossing each other, they have to pass a distance of how much? 100 plus? That's 125. 100 meter plus 125 meter. Are you understanding that? Yes, sir. Why? क्यों? क्योंकि देखो, जस्ट इमेजिन ग्रीन ट्रेन का इंजन पहले 100 मीटर क्रॉस करेगा, ट्रेन येलो ट्रेन का, ठीक है? करने के बाद बाकी का जो ग्रीन का ग्रीन ट्रेन है उसको भी तो निकलना है येलो ट्रेन से, समझ गए सर? लेकिन ये तो एक दूसरे के डायरेक्शन में है, तो 125 माइनस 100 नहीं होना चाहिए? कैसे? ये डिस्टेंस है, डिस्टेंस कितना डिस्टेंस पास करना पड़ेगा दो ट्रेन को एक दूसरे से, कितना डिस्टेंस पास करना पड़ेगा? नाउ इमेजिन येलो ट्रेन इज एट रेस्ट, ग्रीन ट्रेन को कितना डिस्टेंस ट्रैवल करने पे उसका उसका उस, उस वो जो है ना येलो ट्रेन को पास करेगा, कितना डिस्टेंस ट्रैवल करना? 100 मीटर 225 100 मीटर करने के बाद सिर्फ इंजन पास करेगा? यस 225 हाँ, 100 प्लस 125 करने पर पूरी ट्रेन निकलेगी, ठीक है? ओके तो ग्रीन ट्रेन अगर 100 मीटर ट्रैवल करेगा तो सिर्फ इंजन जो है ना येलो ट्रेन के इंजन से लास्ट कंपार्टमेंट तक आएगा, ठीक है? जब अब जब निकल गया इंजन पास करके तो एक्स्ट्रा ट्रेन कितनी है पीछे, 125 मीटर और बची है, तो 125 मीटर को भी निकलना पड़ेगा, तो टोटल 225 मीटर पास करना पड़ेगा, ठीक है? Clear? Yes, sir. Clear. Yes. So, this is just common sense. This is not physics. Okay. General observation. ठीक है? Okay. Now, relative speed कितनी है ये दोनों की? Relative speed. Or relative velocity. Relative velocity. तो बोलो कैसे find करें relative velocity? With respect to each other. तो relative velocity 20 meter per second रहेगी, क्यों? क्योंकि opposite direction में they are going in opposite direction, right? Yes, sir. They are going in opposite direction. इसका मतलब क्या? They are going in opposite direction. तो जब भी opposite direction में जाएंगे relative speeds add हो जाएंगे. Relative speeds क्या हो जाएंगे? Add हो जाएंगे. जब same direction में जाएंगे जब relative speeds क्या हो जाएंगे? माइनस सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, ठीक है? वो देखा था हमने ऑलरेडी, क्लियर? ओके, रिलेटिव एक्सेलरेशन क्या होगा दोनों का? जीरो पॉइंट फाइव. रीजन क्या है? एक्सेलरेशंस आर आल्सो इन ऑपोजिट डायरेक्शन एंड दे विल ऐड of the trains with respect to each other कितना है? जीरो पॉइंट फाइव. आई एम डायरेक्टली राइटिंग, आई एम नॉट राइटिंग द डिटेल्स, ठीक है? जीरो पॉइंट ओके लिख देते हैं, 0.2 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर प्लस 0.3 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर, कितना आ जाएगा? 0.5 मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर आ जाएगा. आ गया? अब सब आ गया, रिलेटिव स्पीड आ गई, रिलेटिव एक्सेलरेशन आ गया, रिलेटिव वेलोसिटी आ गई, रिलेटिव एक्सेलरेशन आ गया और डिस्टेंस भी आ गया. तो कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे अभी? s = u/t² हाफ a t स्क्वायर. तो ये इक्वेशन में अगर पुट करेंगे हम लोग सारे रिलेटिव रिलेटिव वैल्यूज, तो एस कितना आएगा बोलो? एस कितना है? 225. यू कितना है? 20
plus half 0.5 t square. Agreed? Yes, sir. Now solve, you will get the answer. So you will get a quadratic equation basically. So let us see what do we get. So 225 aise likh lo equals to 20t. Can I write it as t square by 4? Yes, sir. Because 0.5 is 1 by 2 na. So yes, 1 by 2 into 1 by 2 ho jayega 1 by 4. Clear? So what does this become? Yes, sir. What does this become? You multiply 4 on both sides. So kya aayega? 4 into 225 kitna aayega? 900 आएगा क्योंकि 4 इंटू 200 है 800 और 25 इंटू 4 है 100 तो टोटल होगा 900 इक्वल्स टू 20t प्लस t स्क्वायर. अग्रीड? यस सर. तो ये क्या होगा t स्क्वायर प्लस 20t माइनस 900 इक्वल्स टू 0. सर 20t या 80t मल्टीप्लाई बाय 4 भी तो करा. अच्छा 80t, या करेक्ट मल्टीप्लाइड बाय 4 जब एलसीएम लेंगे तो आपको 80 आएगा. ठीक है, तो दिस इज 80t, राइट. तो अभी 80t को कैसे लिखेंगे? दिस इज वेरी इजी टू सॉल्व, राइट. 90 into 10 9 स्क्वायर प्लस 90t माइनस 10 माइनस 900 इक्वल्स टू 0. तो क्या बोलो? T into t plus 90 minus 10 into t plus 90 equals to 0. अभी हो गया प्रॉब्लम. तो क्या है आंसर? T equals to 10 or minus 90. तो क्या लेंगे आप? Sir, 10. T equals to 10 seconds or t equals to, बोलिए, minus 90 seconds. So we cannot take time in the past, that's why answer is 10 seconds. T equals to 10 seconds. Yeh hai answer aapka. Theek hai sir. Waise is minus 90 ka kya matlab hota hai? Wo past mein aayega. Past mein matlab abhi to wo mile hi nahi honge, to past mein kaise interact karenge? Kaun se trains na? Yes sir. इन 90 सेकंड पास में तो वो तो और दूर होंगे. हाँ, मतलब यहाँ पे कोई मीनिंग नहीं होता नेगेटिव टाइम का. सो दे आर कमिंग टुवर्ड्स ईच अदर, सो इन द पास्ट दे विल बी वेरी फार अपार्ट ना. यस सर. सो हियर इट डजंट मेक सेंस. माइनस डजंट मेक सेंस. तो माइनस यहाँ पे जो है ना कोई आंसर नहीं देता यहाँ पे. ठीक है, सो एक्चुअली हमारा ऑब्जर्वेशन स्टार्ट हुआ t इक्वल्स टू 0 पे. ठीक है, सो एनीथिंग दैट कम्स आफ्टर t इक्वल टू 0 इज द राइट आंसर प्रैक्टिकली. समझ में आई बात? यस सर. एक्चुअली पास्ट में भी ये लोग पास कर सकते हैं एक दूसरे से. क्यों बोलो? नहीं पता सर, कैसे? अगर रिवर्स कर दो तो दोनों का वेलोसिटी ऑपोजिट डायरेक्शन में आ जाएगा, राइट. मतलब 10 मीटर पर सेकेंड लेफ्ट पे जाएगा येलो ट्रेन और 10 मीटर पर सेकेंड राइट पे जाएगा ग्रीन ट्रेन. डू यू अग्री? ठीक है. यस सर. सी, पास्ट मतलब क्या? यू जस्ट रिवाइंड द वीडियो ना, दैट इज पास्ट. ठीक है, ओके, क्लियर? यस सर, क्लियर. यस सर. मैं बताऊंगा. एक्चुअली इतना सोचने की जरूरत है नहीं, बट बिकॉज यू आर आस्किंग आई एम एक्सप्लेनिंग. In question, whenever he asks time, you need to find the time of the future, not the past. अगर मैंने rewind कर दिया तो ये इधर जाएगा
ठीक है, और ये किधर जाएगा, इधर जाएगा, क्लियर। कितने से जाएगा ये, 10 मीटर पर सेकंड से ये इधर जाएगा, ये जो है ना 10 मीटर पर सेकंड से इधर जाएगा, क्लियर। अभी जी सर एक्सेलरेशन भी तो ऑपोजिट होगा, एक्सेलरेशन भी तो ऑपोजिट होगा, सो अच्छा एक्सेलरेटिंग और रिटार्डिंग, रिटार्डिंग नहीं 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 इनिशियली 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 एक्सेलरेटिंग, उन लोग वो लोग एक्सेलरेट कर रहे थे ना, एक्सेलरेट कर रहे थे, इसका मतलब पहले इनका डायरेक्शन इधर था और इसका डायरेक्शन इधर था, डू यू एग्री? यस सर, यस सर। अभी क्या होगा? जी सर रिटार्डिंग, अभी क्या होगा? रिटार्डिंग, ये रिटार्ड हो गए कि एक्सेलरेट होंगे? रिटार्ड होंगे। Yes, sir. तो इसका इसका एक्सेलरेशन का डायरेक्शन इधर आ जाएगा, इसका एक्सेलरेशन का डायरेक्शन इधर आ जाएगा, समझ में आई बात? सो दिस इज फॉर ग्रीन ट्रेन, दिस इज फॉर येलो ट्रेन। देखो जब वीडियो फॉरवर्ड जा रहा था देवर एक्सेलरेटिंग, तो जब वीडियो रिवर्स जाएगा दे शुड बी रिटार्डिंग, क्लियर। तो कैन यू सी दैट एक्सेलरेशन इज इन दिस डायरेक्शन, इसका मतलब ये क्या होगा, इनिशियली जो है ना दूर जाएंगे, फिर इनकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, जीरो होने के बाद फिर वापस आना स्टार्ट करेंगे, और 90 मिनट्स के बाद अगर रिवर्स किया वीडियो आपने तो 90 मिनट्स के बाद ये दोनों मीट करेंगे एक दूसरे को, क्लियर। सॉरी 90 सेकेंड्स के बाद, नॉट मिनट्स, क्लियर। यस सर। सो इनिशियली दे विल स्टार्ट मूविंग अपार्ट, बट बाद में रुक जाएंगे क्योंकि रिटार्डेशन है यहाँ पे, रुकने के बाद फिर पीछे आना स्टार्ट करेंगे और फिर से पास करेंगे एक दूसरे को, और वो पूरा पास करने के लिए टाइम कितना लगेगा, 90 सेकंड्स। एंड इट मेक्स सेंस ना? हाँ, इस लॉजिक से तो फिर 90 सेकंड्स भी करेक्ट आंसर हुआ, माइनस 90 सेकंड। कैसे कैसे करेक्ट हुआ सर? यही फिर अगर हम लोग यहाँ माइनस 90 सेकंड ले रहे हैं तो सब कुछ नेगेटिव हो जाएगा। ये मैंने रिवर्स करके बताया, रिवर्स पास्ट में जाके, पास्ट का कोई नहीं पूछ रहा, फ्यूचर में कब पास करेंगे ये पूछ रहा है, ठीक है। इसलिए समझाने से पहले बोला मैंने कि डोंट कंसीडर दिस, आई एम जस्ट गिविंग यू द आंसर ऑफ व्हाट द थियोरेटिकल एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस माइनस 90 इज, क्लियर। यस सर, यस सर, क्लियर। इसका थियोरेटिकल एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ, माइनस 90 आया। अब मैथ्स में तो कभी कोई चीज झूठ नहीं आती, मतलब मैथ्स में जो भी रिजल्ट आता है मैथमेटिक्स में उसका कुछ ना कुछ मीनिंग होना चाहिए, मीनिंगलेस तो नहीं है ना। यस सर, इट डजंट मेक सेंस इन द फ्यूचर दिस माइनस 90, बट इफ यू थिंक मैथमेटिकली फॉर द सेक ऑफ मैथमेटिक्स, अगर पास्ट में जाके रिवाइंड करके अगर आप देखोगे तो एग्जैक्टली 90 सेकेंड्स पहले जो है ना ये एक दूसरे को पास करेंगे, ठीक है, क्लियर। Yes, sir. Okay. Next, a ball is dropped from 10 meters. It rebounds to 2.5 meters. The contact time is how much? 0.01 second. Average acceleration during contact is. समझ में आई बात? ये question समझ में आया? जी सर. तो एक मिनट. So there is a ball which strikes ground and it rebounds. What do you mean by rebounds? So ये आपका ball है, it will fall for certain time. Okay. तो ये आपका ground है. So let me take this as ground. And it will rebound. What do you mean by rebound? Bounce back, but it is not coming to the same height, it is coming to a height little bit 2.5 less than the initial height, samajh gaye? To ye pehle kya height se gira tha? 10 meter pehle kya height se gira tha? 10 meter se gira tha. To ye hai 10 meter, ye height hai 10 meter, theek hai, aur ye height kya hai? 2.5
मीटर 2.5 मीटर ठीक है तो लेट मी जस्ट राइट इट डाउन ये 10 मीटर है और ये है 2.5 मीटर ठीक है समझ में आई बात जी तो ये 10 मीटर है ये 2.5 मीटर है नाउ वेलोसिटी ऑन रीचिंग ग्राउंड ये वाली वेलोसिटी वेलोसिटी ऑन रीचिंग ग्राउंड कितनी होगी ये वाली वेलोसिटी कितनी होगी बोलिए कौन सा फॉर्मूला यूज करें रूट 2gh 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 रूट 2gh मतलब रूट 2g10 तो रूट 2g10 कितना आएगा अगर मैं 10 लूंगा तो रूट 200 आएगा ठीक है समझ में आई बात जी अगर 10 लूंगा तो कितना आएगा रूट 10 आएगा 200 आएगा मगर अगर 9.8 लूंगा तो परफेक्ट स्क्वायर आएगा क्यों क्या आएगा मुझे बोलो 196 आएगा 14 यस सर 14 196 का रूट होगा 14 ठीक है तो वो नीचे कितने से स्ट्राइक किया 14 मीटर पर सेकंड से ठीक है 14 मीटर पर सेकंड समझ में आया अच्छा ये जो बाउंस बैक कर रहा है ये बाउंस बैक जो कर रहा है वो कितने से करेगा सर -14 नो अभी 2.5 है ना हाइट क्या है 2.5 है ठीक है तो यहां पे भी फॉर्मूला रूट 2gh यूज करो समझ में आई बात आपको ये फॉर्मूला पता है ना मैक्सिमम हाइट का क्या है बोलिए मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला क्या है u स्क्वायर बाय 2g यस तो u क्या होगा 14 तो u रूट 2gh है कि नहीं क्लियर yes. इसका मतलब जब बाउंस बैक करेगा जब भी यही फॉर्मूला आएगा वेलोसिटी का इनिशियल वेलोसिटी का जब ऊपर से ड्रॉप करेगा जब भी वही फॉर्मूला आएगा रूट 2gh मगर वो फाइनल वेलोसिटी होगी बट अगर जब ऊपर जा रहा है जब भी रूट 2gh चूज करेंगे वो इनिशियल वेलोसिटी होगी ठीक है अभी इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी सेम कॉपी कर रहा हूं बट इंस्टेड ऑफ 10 क्या लेंगे आप 2.5 लेंगे क्या लेंगे 2.5 तो यहां पे भी क्या आएगा 2.5 और यहां पे भी क्या आएगा 196 by 4 आएगा डू यू अग्री समझ में आई बात मेरी क्यों आएगा by 4 क्योंकि 10 is 2.5 is 10 by 4 ना yes sir तो यहाँ पे by 4 आएगा समझ गए तो इसको भी चेंज कर दो under root 49 which is 7 7 कितना आएगा 7 ये आएगा 7 meters per second ठीक है ठीक है ये 14 मीटर पर सेकंड आया और ये 7 मीटर पर सेकंड आया समझ में आई बात ओके अभी 14 से नीचे आया और 7 से ऊपर गया 14 से नीचे आया और 7 से ऊपर गया 14 से नीचे आया और 7 से ऊपर गया तो चेंज इन स्पीड क्या है यहाँ पे चेंज इन वेलोसिटी क्या है सर 7 मीटर 7 मीटर पर नो नो सोच के बोलो माइनस 7 नहीं 21 है देखो वी फाइनल क्या है वी फाइनल क्या है 7 वी फाइनल इज 7 मीटर पर सेकंड दिखाई दिया V initial क्या है? 14 meter per second. Minus 14 meters per second. Minus. नीचे है ना?
यस समझ में आई बात y माइनस 14 जी सर y सर बिकॉज इट्स डाउन डायरेक्शन डाउनवर्ड डाउनवर्ड दैट्स व्हाई समझ गए अच्छा तो व्हाट इज डेल्टा v v फाइनल माइनस v इनिशियल इक्वल टू हाउ मच माइनस 14 माइनस 7 माइनस माइनस 14 कितना है डेल्टा v 21 देखो अगर 14 नीचे जा रहा था फाइनल वेलोसिटी भी 7 नीचे ही है जब होगा चेंज 7 समझ में आई बात आपको जी सर अगर ऐसा होगा ना ये इनिशियल है 14 ये फाइनल है 7 इन दिस केस डेल्टा भी क्या होगा 7 होगा समझ में आई बात Yes. अगर 14 नीचे है 7 ऊपर है तो कितना चेंज हुआ माइनस 7 21 14 नीचे है और 7 ऊपर है तो डेल्टा भी कितना हुआ 21 मीटर पर सेकंड रीजन क्या है -7 -14 देखो 14 से 0 होने के लिए चेंज 14 हुआ फिर और 7 चेंज हुआ तो टोटल 21 हो गया समझ गए क्लियर देखो 14 से 0 होने के लिए 14 ऊपर चेंज हुआ फिर और एक्स्ट्रा 7 भी आ गया तो टोटल क्या आएगा 21 क्लियर तो सिंपल ये है देखो अच्छा अगर नीचे 30 से आया रिबाउंड किया 20 से तो चेंज कितना आएगा 50 समझ में आई बात अगर 30 से नीचे आ रहा था फाइनली जो है ना 20 से नीचे जा रहा है तो चेंज कितना हुआ 10 ओके अगर 100 से नीचे आया 20 से ऊपर आया तो चेंज कितना हुआ 120 अगर 100 से नीचे आ रहा था कुछ होने के बाद 20 से जा रहा है तो उस टाइम पे क्या हो गया चेंज 80 समझ में आई बात क्लियर यस सर तो अभी बोलो एवरेज एक्सेलरेशन कैसे फाइंड करते हैं ए एवरेज क्या होता है डेल्टा वी डिवाइड बाय टी डेल्टा वी डिवाइड बाय डेल्टा टी इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन डीवी बाय डीटी है बट एवरेज एक्सेलरेशन क्या है डेल्टा वी बाय डेल्टा टी तो दे दिया उसने क्वेश्चन में क्या दे दिया 0.01 सेकंड देखो यहां पे 0.01 सेकंड दिया दिखाई दिया क्लियर तो वो सडन इंपैक्ट था इसलिए 0.01 सेकंड दिया तो क्या आएगा बोलिए 21 बाय 0.01 मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर तो ए एवरेज कितना आता 2100 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर ये है आंसर आपका क्लियर जी ओके ओके नेक्स्ट क्वेश्चन ए बॉडी स्टार्ट्स एट रेस्ट विथ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन इट्स वेलोसिटी आफ्टर एन सेकेंड्स इज वी देन डिस्प्लेसमेंट इन द लास्ट 2 सेकेंड्स समझ में आया बात तो यहाँ पे देखो वी इक्वल टू क्या लिखेंगे बोलो v equals to u plus at yes तो क्या आएगा इसका v equals to an u तो 0 है और a हो गया
ए एंड एन सेकंड्स है तो इसलिए एन लेंगे, तो इसका मतलब ए कितना आया? वी बाय एन, एन ए आ गया अपने को, ए की वैल्यू आ गई वी बाय एन। अब ये वैल्यू यूज करके हम लोग फाइंड करेंगे व्हाट इज द डिस्प्लेसमेंट इन लास्ट टू सेकंड्स, व्हाट इज द डिस्प्लेसमेंट इन लास्ट टू सेकंड्स। तो देखो डिस्प्लेसमेंट इन एन सेकंड्स कितना होगा, डिस्प्लेसमेंट इन एन सेकंड्स, नहीं नहीं नहीं, डिस्प्लेसमेंट इन एन सेकंड्स, एन सेकंड, हाँ यू एन प्लस हाफ एन ए एन स्क्वायर, क्लियर? ये हो गया डिस्प्लेसमेंट इन एन सेकंड्स, तो इसको ऐसे लिखेंगे एस ऑफ एन, ठीक है। अभी डिस्प्लेसमेंट इन एन माइनस टू सेकंड्स कितना होगा, u n माइनस टू प्लस हाफ ए एन माइनस टू होल स्क्वायर। ये थोड़ा सिंप्लीफाई हो जाएगा अपना, ये थोड़ा सिंप्लीफाई हो जाएगा, क्यों हो जाएगा सिंप्लीफाई, क्योंकि u जीरो है, ठीक है। तो क्या आएगा s ऑफ n, क्या आएगा हाफ ए एन स्क्वायर, हाफ ए एन स्क्वायर आएगा, एंड s ऑफ n माइनस टू क्या आएगा half a n minus 2 whole square, करेक्ट। तो लास्ट टू सेकेंड्स में कितना आ जाएगा s n minus 2। सर आपका माइक म्यूट हो गया। इन लास्ट टू सेकंड्स इट ट्रैवल्स हाउ मच, हाफ ए एन स्क्वायर माइनस हाफ ए एन। तो देखो ये जो एन एस एन है एन सेकंड्स का है, और ये जो एन माइनस टू है वो और टू सेकंड्स पहले तक का है, समझ गए। फॉर एग्जांपल 10 सेकंड तक का है ये, ठीक है, ये वाला 10 सेकंड तक का है और ये वाला 8 सेकंड तक का है, समझ गए। ये वाला 10 सेकंड तक का है और ये वाला 8 सेकंड तक का है, तो 10 सेकंड्स में जितना ट्रैवल किया माइनस 8 सेकंड में जितना ट्रैवल किया अगर कर दूं तो लास्ट 2 सेकंड्स का मुझे आ जाएगा, डू यू एग्री? यस सर। ओके सो इज हाउ मच sn sn माइनस सॉरी sn माइनस sn माइनस 2, क्लियर? तो लेट अस डू इट, क्या आएगा बोलो, हाफ बोलो भाई, हाफ एन स्क्वायर, एन स्क्वायर माइनस हाफ, माइनस हाफ एन माइनस एन माइनस टू होल स्क्वायर, ये आएगा बराबर, ठीक है। अब मुझे बोलो क्या करें नेक्स्ट, यहाँ पे कॉमन ए बाई टू कॉमन ले लो, ए बाई टू कॉमन ले लिया तो क्या बचेगा, एन स्क्वायर माइनस एन माइनस टू होल स्क्वायर, कितना आएगा ये, ए बाई टू, नेक्स्ट पेज में लिखेंगे, बोलो ए बाई टू एक्सपेंड करो एन स्क्वायर माइनस एन स्क्वायर माइनस फोर प्लस टू एन, डू यू एग्री? यस सर, जी सर। तो हो गया आंसर आ गया आपने पे, तो कितना है बोलो, a by 2 into, अच्छा a कितना था, v by n, v by a n. कितना तो v by 2n into 2n minus 4, agreed? Yes sir. Sir. हाँ बोलो। तो ये 4n होगा ना? कौन सा? तो इससे पहले वाले स्टेप में। 4 होगा ना, 2 square होगा 4 ना? a minus b का whole square होगा ना? 2ab, हाँ तो a square plus b square minus 2ab ना,
सर वो फोर एन होगा ना. अच्छा अच्छा ये वाला राइट, ये वाला राइट राइट राइट. दिस विल बी फोर एन, दिस विल बी फोर एन राइट. तो कितना आएगा, फोर बाहर निकल जाएगा तो एन माइनस वन वी इंटू एन माइनस वन बाय ऊपर टू बच जाएगा बाय एन एन. तो यही है आंसर आपका. ठीक है, इफ यू वांट यू कैन सिंप्लीफाई अ लिटिल बिट. कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, डिस्टेंस ट्रैवल्ड इन द लास्ट टू सेकंड्स कितना है, टू इंटू वन माइनस वन बाई एन, ऐसे भी लिख सकते हो. ठीक है, क्लियर जी सर. एनी प्रॉब्लम हियर इन अंडरस्टैंडिंग दिस लास्ट स्टेप? नो सर. कुछ नहीं, एन डिवाइड कर दो, एन बाई एन वन आ जाएगा और वन बाई एन बच जाएगा इसे. ठीक है, क्लियर ओके. सो देयर इज वन मोर प्रॉब्लम दैट आई वांट टू गिव, सो जस्ट वेट फॉर अ सेकंड. या सो ए पार्टिकल ट्रेवल्स 10 मीटर्स इन 5 सेकंड एंड 10 मीटर्स इन नेक्स्ट 10 सेकंड. समझ में आई बात? A particle travels 10 meters in first 5 seconds and 10 meters in next 3 seconds. Assuming constant acceleration, find the distance it travels in next. Assuming constant acceleration, find the distance it travels in next 2 seconds. Next 2 seconds. तो constant acceleration बोल दिया मतलब ये uniform motion है. यूनिफॉर्म मोशन है मतलब हम लोग फॉर्मूले यूज कर सकते हैं यूनिफॉर्म मोशन के. क्लियर? अच्छा, 10 मीटर्स इन, बोलो 10 मीटर्स इन फर्स्ट 5 सेकंड्स ना. उसने कहीं क्वेश्चन में ये बोला कि इट स्टार्ट्स एट रेस्ट? नहीं बोला ना. नो सर. तो क्या इक्वेशन no, आएगा बोलो. 10 इक्वल्स टू, बोलिए 10 इक्वल्स टू u into 5 plus half a into 5 square. Agreed? Yes, sir. Okay, ये आ गया पहला equation. Next equation उसने बोला के 10 meter in next 3 seconds. ठीक है, इसकी meaning क्या है? 20 meters in 8 seconds. First 8 seconds. Agreed? देखो 10 meters in next 3 seconds मतलब totally 20 meter गया वो 8 seconds में. ठीक है, तो equation क्या आएगा बोलो. 20 equals to u तो same रहेगा, अब time कितना लोगे 8 plus half 8 a 8 square आ गया. Now there are two equations, two variables. Equation 1, equation 2, variables भी दो है. कौन है variables? U and A. And A. दो equations है और दो variables है. तो we can solve. तो पहला equation लिखो, first equation. तो first equation क्या है? First equation, थोड़ा simplify करना. 10 equals to 5 कैंसिल हो जाएगा. यू अग्री? यस. ठीक है, फिर से लिखता हूं मैं. 10 इक्वल्स टू 5 यू प्लस ए इंटू 5 स्क्वायर बाय 2.
ठीक है, तो पहले तो ये 5 कैंसिल हो जाएगा, 5 ये हो जाएगा 2, डू यू एग्री? यस सर। तो कितना बच गया? 2 इक्वल्स टू यू प्लस 5a बाय 2। 2 इक्वल्स टू यू प्लस 5 बाय 2a, ठीक है, ये हो गया पहला इक्वेशन। दूसरा इक्वेशन सिंपलीफाई होगा, दूसरा वो भी कुछ सिंपलीफाई होगा, लेट अस सी। 20 इक्वल्स टू बोलो 8u प्लस हाफ a इनटू 8 इनटू 8, कैन आई राइट इट एज 8 इनटू 8, 8 स्क्वायर को तो थोड़ा सिंपलीफाई कर लो। ये 2 हो गया, ये 4 हो गया, ठीक है, क्लियर? फिर ये 4 वंस, जी सर, 4 ट्वाइस, 4 5, ठीक है। तो ये इक्वेशन क्या आ गया, 5 इक्वल्स टू बोलो 2u, या 5 इक्वल्स टू प्लस में 18, 2u प्लस 2u प्लस 18 8a, समझ गए? इसको और थोड़ा सिंपलीफाई कर लो, मैं इसको और थोड़ा सिंपलीफाई कर लेता हूं। राइट इट इन सेम कलर, तो थोड़ा और सिंपलीफाई अगर कर लेंगे तो ये आ जाएगा, क्या आएगा ये? 5 by 2 equals to u plus 4a. 5 by 2 equals to u plus 4a. अब ये क्यों किया मैंने? क्योंकि मुझे u eliminate करना है। क्या करना है? U eliminate करना है। अभी मैं क्या करूंगा, पहले equation से दूसरा equation subtract करूंगा, ठीक है, clear? समझ गए? ठीक है, फिर से मैं लिखता हूं। देखो पहला इक्वेशन क्या है बोलना, 2 इक्वल्स टू यू प्लस 5 बाय 2 ए, यू प्लस 5 बाय 2 ए। दूसरा इक्वेशन क्या है, 2.5 इक्वल्स टू, ठीक है, मैं ऐसे लिखता हूं। पहला इक्वेशन क्या है, 2 इक्वल्स टू यू प्लस 2.5 ए। दूसरा इक्वेशन क्या है, 2.5 इक्वल्स टू यू प्लस 4 ए, यू प्लस 4 ए आ गया। ये दूसरा इक्वेशन है, yes. और ये पहला इक्वेशन है। अभी इट्स इजी, जस्ट सब्ट्रैक्ट। इफ यू सब्ट्रैक्ट व्हाट विल यू गेट, 0.5 इक्वल्स टू यू चला गया, व्हाट इज 4 माइनस 2.5, 1.5 आया, तो ए कितना आया, 1/3, 1/3, therefore a equals to 1/3 meters per second square. अब a आ गया तो u भी आ गया, in any equation, so let us substitute in first equation, तो क्या आएगा बोलो, 2.5 equals to u plus 4/3. Do you agree? जी सर। तो u कितना आएगा? 1.16. नहीं ठीक है, फ्रैक्शन में बोल दो, u equals to 5/2 minus 4/3. 5/2 बोलो क्या आएगा, therefore u equals to, बोलिए, सेवन बाई सिक्स, बराबर? यस। U आ गया, A आ गया, अभी क्या फाइंड करना है हमको, फाइंड द डिस्टेंस ट्रेवल्ड इन नेक्स्ट 2 सेकंड। नेक्स्ट 2 सेकंड मतलब 10 सेकंड से 8 सेकंड का सबट्रैक्ट करना पड़ेगा मुझे, डू यू अग्री? यस सर। तो नेक्स्ट 2 सेकंड इंप्लाइज व्हाट, नेक्स्ट 2 सेकंड मींस व्हाट, फ्रॉम व्हिच टाइम टू व्हिच टाइम,
8 to 10 8 seconds to 10 seconds. So the distance can be found out like this: s equals to s of 10 minus s of 8. So s equals to क्या हो जाएगा? बोलिए. U 7/6 into 10 plus half. A क्या है? 4. 1/3 ना A. Sorry. 1/3. 10 square minus. तो ये ऊपर वाला क्या है बोलो? ये ऊपर वाला s of 10 है ये, ठीक है? Yes, sir. ये वाला ब्रैकेट क्या है? s of 10 है. तो नीचे वाला ब्रैकेट क्या है? s of 8 है, ठीक है? 7/6 into 8 plus half into 1/3 into 8 square. ये है s of 8. समझ में आई बात? Yes, sir. ये वाला s of 10 है और ये वाला क्या है? s of 8. तो कितना आएगा s? वो अगर 7/6 कॉमन ले लो तो क्या आएगा? 10 माइनस 8 आएगा है, प्लस 1/2 इंटू 1/3 अगर कॉमन ले लो क्या आएगा? 10 स्क्वायर माइनस 8 स्क्वायर आएगा. अग्री? क्लियर? यस सर. तो s इक्वल्स टू क्या आएगा? 7/6 इनटू 2. प्लस 1/6 1/6 इनटू 18 इनटू 2, राइट? 100 स्क्वायर माइनस 64. 100 माइनस 64. ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर को ए प्लस बी इनटू ए माइनस बी लिख सकते हो आप? Yes, sir. Right? 10 minus 10. तो क्या आएगा वो? 18 into 2. 18 into 2 आएगा. 18 into 2. Clear? Okay. Just simplify it now. ये 3 times हो जाएगा. ये भी. Okay. Anyway, we'll go with this. 6 1s, 6 3s. तो 7/3 plus. Answer क्या है? S equals to 7/3 plus, बोलिए, 6 which is equal to what? 14 20/6. No, 18 plus 7 is how much? 25/3. So it will travel 25/3 meters in the next 2 seconds. So this is your answer. Sir, okay. Can you please scroll up? 1 second. So this is your answer. Yeah. Say here, substitute A in any equation. Where? Substitute? A in any equation. What we did after that? I substituted this A in the first equation. Here. समझ में आया? सर ए कांस्टेंट था. हाँ. ए की वैल्यू कैसे निकाली हमने यहाँ पे? ए की वैल्यू ऑलरेडी निकाल दी ना इधर. सर कैसे निकाली? 0.5 इक्वल्स टू 1.5. सब्ट्रैक्ट करके. इक्वेशन सब्ट्रैक्ट करके. ओके सर. ओके. इधर 2 माइनस 1, 2 माइनस 1, तो ये आएगा. यू कैंसिल हो जाएगा. यू कैंसिल हो जाएगा. देखो तो यू एलिमिनेट हो गया. यू एलिमिनेट होने के बाद ए आ गया, ठीक है? तो ए की वैल्यू 1/3 थी.
फिर सब्स्टिट्यूटिंग ए इन एनी इक्वेशन, तो ऊपर के इक्वेशन में या नीचे दोनों में भी करो वही आएगा आपको, ठीक है? क्लियर? जी सर। ओके, सी बिकॉज आई एम एक्सप्लेनिंग इट इज टेकिंग सो मच स्पेस, बट इफ यू डू यू हैव टू डू इन यू नो हाफ ऑफ द पेज ओनली इन एग्जाम यू आर गेटिंग और व्हाइल यू आर प्रैक्टिसिंग। ओके, यू नीड नॉट राइट ऑल दिस स्टेप्स, होल्ड डाउन, या मोर डाउन हियर। यस सर, थैंक यू। ओके फाइन, वन मोर प्रॉब्लम, सी फ्रॉम टॉप ऑफ ए टावर ए पार्टिकल इज थ्रोन वर्टिकली डाउन विथ वेलोसिटी 10 मीटर्स पर सेकेंड, द रेशियो ऑफ डिस्टेंसेस कवर्ड बाय इट इन थर्ड एंड सेकेंड सेकेंड इज। समझ में आया क्वेश्चन? फ्रॉम द टॉप ऑफ ए टावर ए पार्टिकल इज वॉट ड्रॉप और थ्रोन डाउन, thrown vertically downwards, समझ गए? thrown vertically downwards, so is this freely this is a dropped body or different situation? different situation dropped body mein u zero hota hai, yahan pe u zero nahi hoga. okay, vertically down with 10 meters per second, theek hai? Now find the ratio of distances covered in third and second seconds. Find the ratio of distances covered in kaun sa third and second seconds. ठीक है, तो यहाँ पे तीन पैरामीटर्स है, 10 मीटर्स पर सेकेंड जो इनिशियल स्पीड है और थर्ड सेकेंड और सेकेंड सेकेंड की बात हो रही है यहाँ पे, तो तीन पैरामीटर्स है टोटली, ठीक है? और एक और पैरामीटर नहीं दिया बट ऑब्वियसली आपको लेना पड़ेगा जी, जी भी दे दिया क्वेश्चन में, क्वेश्चन में ऐसे दिया जी इक्वल्स टू 10 मीटर्स पर सेकेंड को, ठीक है? क्लियर? नाउ कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे nth सेकंड का? Sn का फॉर्मूला बोलो, Sn बोलिए, u plus an minus 1 by 2 u plus a n minus half, yes u plus a n minus half, ये कौन सा किसके किस चीज के लिए है ये फॉर्मूला? डिस्टेंस ट्रैवल्ड बाय पार्टिकल इन nth सेकंड, डिस्टेंस ट्रैवल्ड बाय पार्टिकल इन nth सेकंड पार्टिकल इन nth सेकेंड। अच्छा, इज इट ट्रू फॉर एनी मोशन और इज इट ट्रू ओनली फॉर यूनिफॉर्म मोशन? से यूनिफॉर्म मोशन ट्रू ओनली फॉर यूनिफॉर्म मोशन, यूनिफॉर्म मोशन, क्योंकि ये यूनिफॉर्म मोशन ही है, क्योंकि इट इज फ्रीली फॉलिंग, जी कॉन्स्टेंट है, ए कॉन्स्टेंट है, ठीक है? नाउ वी विल डू, ठीक है, लेट अस डू दिस। तो पहले फाइंड करते हैं S3 क्या होगा बोलो? U कितना लेंगे? -10, डू यू अग्री? यस सर। और A कितना लेंगे? वो भी -10 लेंगे, वो भी डाउन है, और थर्ड सेकंड है तो 3 - 1/2 आएगा, क्या आएगा? 3 - 1/2। ये तो हो गया S3, डिफरेंट S3। S2 क्या होगा? -10 -10 -2 - 1/2, ठीक है? हाफ। ओके फाइन, तो व्हाट विल बी S? जी सर, S3 / S2, ये फाइंड करना है ना रेशियो, -10 - 10 into ये आएगा 5 and half, right?
फाइव बाई टू आएगा, सॉरी टू एंड हाफ इज फाइव बाई टू ना. यस सर. सर हमने वेलोसिटी एक्सेलरेशन दोनों सेम ले लिया क्योंकि सेम ही है क्वेश्चन में. ओके सर. ओके ओके बाय माइनस टेन ये आएगा थ्री बाई टू. क्लियर? यस सर. जी सर. सारा माइनस कैंसिल कर दो क्योंकि ऊपर भी नेगेटिव है नीचे भी नेगेटिव है तो क्या आएगा एस थ्री बाय S2 equals to 10 plus 50 by 2 right? Yeah. Well, 30 by 2 10 plus 30 by 2. अब यहाँ पे 10 भी कॉमन ले लो आप चलेगा. 10 भी कॉमन ले लो तो कितना आएगा 1 plus 5 by 2 by 1 plus 3 by 2. Do you agree? क्योंकि 10 भी कैंसिल हो जाएगा. ठीक है. क्लियर? तो S3 by S2 क्या होगा 7 by 2 by 5 by 2 3 by 7 by 5 कितना आया 7 by 5 तो ये है आपका आंसर. ठीक है समझ में आई बात? यस सर. जी सर. ओके क्लियर. सो द रेशियो ऑफ डिस्टेंसेस ट्रैवल्ड इन थर्ड सेकंड एंड सेकंड सेकंड फॉर दिस सिचुएशन विल बी 7:5. Clear? Yes, sir. Clear. Yes, sir. Okay. Now, let me do a last problem and then we'll stop the class. This problem is little bit okay, we can do this problem in several ways, but I'll give you the easiest way. So the problem is this: a car starts at rest. A car starts at rest, accelerates uniformly. With alpha for some time and then starts retarding uniformly with beta. ठीक है समझ में आई बात? Till it comes to? जी सर. Rest. ठीक है तो पहले स्टार्ट किया अल्फा से यूनिफॉर्मली एक्सेलरेट किया रेस्ट से स्टार्ट किया यूनिफॉर्मली एक्सेलरेट किया अल्फा से देन अगेन सडनली इट स्टार्ट्स रिटार्डिंग विथ यूनिफॉर्मली विथ यूनिफॉर्म रिटार्डेशन ऑफ बीटा एंड देन इट कम्स टू रेस्ट. ठीक है द टोटल जी सर टाइम ऑफ जर्नी इज टी टोटल टाइम ऑफ जर्नी इज टी देन फाइंड द डिस्टेंस और फाइंड द डिस्प्लेसमेंट फाइंड द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय कार डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय द कार. ठीक है समझ में आया क्वेश्चन? यस सर. सो नाउ यू कैन डू दिस प्रॉब्लम इन सेवरल वेज. यू कैन यूज इक्वेशंस ये वो बहुत सारे यूज कर सकते हो बट द इजीएस्ट वे इज दिस. फर्स्ट ड्रॉ द ग्राफ ऑफ वेलोसिटी टाइम ग्राफ. ड्रॉ द ग्राफ ऑफ
draw the velocity time graph. Iska velocity time graph draw karo. Now, can anyone tell me what the shape of this graph will be? Sir. Bolo. Triangle. It will be a triangle. ऐसे आएगा, ठीक है? इसका स्लोप क्या रहेगा? पहले वाले येलो लाइन का? पॉजिटिव. हाँ, अल्फा रहेगा, ठीक है? दूसरे वाले का क्या रहेगा? बीटा, बीटा. इसका बीटा रहेगा और माइनस बीटा रहेगा, ठीक है? माइनस बीटा. ये क्या है? स्लोप है. इनके क्या है? ये स्लोप्स है, ठीक है? Agreed. Okay. I'm drawing one line here. Sir. Okay. So that will divide the journey into two parts, accelerating part and retarding part. ठीक है? Clear? Now total time of अच्छा total time of journey कितना दिया उसने? T दिया ना? So let me change it to tau. ठीक है? Just for the sake of that thing. ये total time कितना है ये? Tau है? Clear? Total time कितना है? Tau क्या होता है? कुछ भी. Capital T ले लो. Tau एक symbol है. कुछ भी ले लो. अच्छा. Capital T ले लो. ठीक है? Capital T है उसका पूरा टाइम ऑफ जर्नी, ठीक है? अब ठीक है? Yes sir. Okay. तो यहाँ तक कुछ टाइम लेना पड़ेगा जो मुझे पता नहीं. यहाँ तक का टाइम मुझे पता नहीं. क्या लूँ मैं यहाँ तक का टाइम? T ले लेता हूँ. इसलिए मैंने चेंज किया. समझ में आया? तो ये कितना होगा? Capital T minus small t. Very good. Capital T minus small t. ये होगा? Small t. Capital T minus small t होगा ये. Common sense है. क्योंकि अगर total T है तो ये होगा Capital T minus small t. Agreed? अच्छा ये क्या है ये वाला? जी सर. ये क्या है? ये value y axis पे क्या होगी? Velocity. कौन सी velocity? Instantaneous. नहीं वो होगी maximum velocity. Do you agree? Yes sir. Yes sir. Yes sir. ठीक है समझ में आ गया? Yes sir. Yes sir. Okay fine. अच्छा मुझे ये बोलिए आप अब ये जो alpha है क्या है? Acceleration. हाँ acceleration तो है but alpha is also slope ना? Yes. तो ग्राफ में स्लोप कितना आएगा बोलो? दिस साइड बाय दिस साइड डेल्टा वाई बाय डेल्टा एक्स. समझ में आई बात? यस सर. तो बोलिए क्या है अल्फा? वी मैक्स बाय टी स्मॉल टी. क्लियर? यस. समझ में आई बात? जी सर. बीटा क्या होगा? वी मैक्स बाय टी माइनस टी. वी मैक्स बाय टी माइनस कैपिटल टी माइनस स्मॉल. कैपिटल टी माइनस स्मॉल टी. कैपिटल टी माइनस स्मॉल टी. कैसे आया वो? देखो बीटा जो है ना डेल्टा वाई बाय डेल्टा एक्स है तो डेल्टा वाई कितना है? माइनस वी मैक्स है क्योंकि नीचे आ रहा है. ये कितना है? t माइनस t है तो स्लोप क्या होगा? माइनस बीटा इक्वल्स टू बोलो माइनस वी मैक्स बाय t माइनस t. माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा मेरे को आएगा वी मैक्स बाय t माइनस t. समझ में आया? ये भी स्लोप है ये भी स्लोप. जी सर. अभी जो कैपिटल t है क्वेश्चन में दिया है पर स्मॉल t क्वेश्चन में नहीं दिया तो मुझे स्मॉल t फाइंड करना है. ठीक है तो आई विल फाइंड दैट. ठीक है कैसे फाइंड करूंगा? देखो यहाँ पे t इक्वल्स टू क्या लिखूंगा मैं? वी मैक्स बाय अल्फा. वी मैक्स बाय अल्फा.
और यहाँ पे लिखूंगा टी माइनस टी इक्वल्स टू वी मैक्स बाय बीटा बीटा लिख दिया ठीक है। अभी मुझे टी एलिमिनेट करना है, क्या करना है टी कैपिटल नहीं स्मॉल टी एलिमिनेट करना है, मुझे नहीं चाहिए स्मॉल टी, आई डोंट वांट स्मॉल टी। सो आई विल सब्स्टिट्यूट वैल्यू ऑफ टी इन द सेकंड इक्वेशन। इधर दिखाई दिया? यस सर। यस सर, क्या हो जाएगा बोलो जल्दी से? टी इक्वल्स माइनस वी मैक्स बाय अल्फा इक्वल्स टू वी मैक्स बाय बीटा तो टी क्या आ जाएगा? Vmax beta by beta plus Vmax by alpha plus Vmax by beta by beta ना? अभी implies T equals to BB alpha beta plus beta by alpha beta into Vmax, do you agree? Yes sir। तो वी मैक्स कितना आ गया? बोलो टी इनटू अल्फा बीटा बाय अल्फा प्लस बीटा यहां तक क्लियर? अच्छा आप लोग एक चीज गौर करिए यहाँ पे कि वी मैक्स क्वेश्चन में दिया नहीं था, हमने फाइंड कर लिया। ठीक है, वी मैक्स हमने फाइंड कर लिया, समझे? यस सर। अब मुझे फाइंड करना था डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट ना, तो डिस्प्लेसमेंट क्या होगा वेलोसिटी टाइम ग्राफ का, बोलिए? एरिया अंडर द ग्राफ, एरिया अंडर द ग्राफ, सारा जो है डिस्प्लेसमेंट होगा आपका ये सारा। ठीक है, इसका जो एरिया है ये एरिया क्या होगा आपका? डिस्प्लेसमेंट होगा। डू यू एग्री? यस जी सर। ये सारा एरिया क्या होगा आपका? डिस्प्लेसमेंट होगा। ओके, पूरा एरिया क्या होगा आपका? डिस्प्लेसमेंट होगा। तो देखो ये ट्रायंगल का एरिया क्या है? हाफ बेस इनटू हाइट। यस, हाफ इनटू बेस इनटू हाइट। तो एरिया इज हाफ इनटू कैपिटल टी इनटू अल्फा। देखो तो डिस्प्लेसमेंट, तो नेट डिस्प्लेसमेंट ऑफ द जर्नी इज half into t into alpha into half into capital T into p into capital T into capital T base है, दिखाई दिया base? Yes। और height क्या है देखिए? alpha v max sorry v max v max v max v max समझ में आया? v max क्यों है height, दिखाई दे रहा है ना? v max height है जी सर। अब समझ में आया क्यों फाइंड किया वी मैक्स हमने यहाँ सब्स्टिट्यूट करने के लिए? ठीक है, ओके। तो ये है डिस्प्लेसमेंट इक्वल्स और डिस्टेंस ट्रैवल भी यही होगा। ठीक है, तो क्या हो गया? डिस्टेंस ट्रैवल, देयरफॉर डिस्टेंस ट्रैवल इज half into capital T T into T alpha beta alpha plus beta alpha plus beta। थोड़ा सिंपलीफाई कर लो, आ जाएगा आंसर। सर ये क्या है? डिस्टेंस ट्रैवल्ड इक्वल्स टू हाफ टी वी मैक्स, ये इसका एरिया है, एरिया वेलोसिटी टाइम ग्राफ का एरिया, हाफ इनटू बेस इनटू हाइट। ठीक है, क्लियर? यस सर, क्लियर। ओके, तो कितना आ गया डिस्टेंस ट्रैवल? टी स्क्वायर अल्फा बीटा, अल्फा बीटा टी स्क्वायर बाय, बोलो ट्वाइस अल्फा प्लस ट्वाइस बीटा। समझ में आया? यस सर। यस सर। तो ये है आंसर आपका। सही है, कैसा है? क्या अल्फा बीटा टी स्क्वायर मल्टीप्लाई करने से ये
स्क्वायर अल्फा बीटा बाय टू इनटू अल्फा प्लस बीटा, क्लियर जी सर? तो ये है आपका आंसर, क्लियर? सर ये समझ नहीं आया कि एरिया डिस्टेंस ट्रैवल्ड एरिया कैसे हो गया ट्रायंगल का? उतने प्रॉब्लम्स किए ना हम लोग, इतने प्रॉब्लम्स किए लास्ट क्लास में, इतने सारे प्रॉब्लम्स किए, ये सारे जो है ना वेलोसिटी टाइम ग्राफ के डिस्टेंस ट्रैवल्ड ही थे, ये प्रॉब्लम किया, ये प्रॉब्लम किया, ये प्रॉब्लम किया, ये किया इधर, ये किया प्रॉब्लम, एरिया इन वेलोसिटी एक्सीलरेशन टाइम ग्राफ। इन क्वेश्चंस में सर एरिया अंडर द ग्राफ अलग अलग जगह पे अलग अलग चीजों के लिए लग जाता था, इंटीग्रल निकालना। वेलोसिटी टाइम ग्राफ का एरिया क्या था? वेलोसिटी टाइम ग्राफ का इधर क्या था एरिया? इधर क्या था? इधर क्या था? ये इतने सारे केसेस लिए थे हम लोगों ने वेलोसिटी टाइम ग्राफ के। स्लोप होता है एक्सेलरेशन और एरिया होता है डिस्प्लेसमेंट, क्लियर? ओके सर, क्लियर। ओके सो आंसर है अल्फा बीटा टी स्क्वायर बाय टू इनटू अल्फा प्लस बीटा, क्लियर? ओके सो आई एम एंडिंग द क्लास, टेक दिस, यू जस्ट गो थ्रू प्रॉपरली, ठीक है? यस सर। सर दिस इज द इजीएस्ट वे टू सॉल्व। Yeah, this is the easiest way. Okay. This is the shortest way. Otherwise, it will take lots of equations. Clear? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Sir, fine. Can you scroll up? What? How did we start? I just want to see that. Yeah, I'll share this. I'll share this. I'll share this document in the group. Clear? Okay. Okay, sir. Thank you, sir. Okay, thank you. Thank you, sir. Thank you.